नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, बिल्कुल फिट होंगे। तो दोस्तों आज मेरे पास एक सोनी का होम थिएटर रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। तो आप ये देख सकते हैं इसमें क्या दिक्कत है, मैं आपको बताता हूँ। ये इसमें दोस्तों ये चालू है, बिल्कुल सब कुछ इसमें ऑन है, चल रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है, बिल्कुल नहीं आ रही है इसमें। और जब भी वॉल्यूम को यहाँ पर हम शॉर्ट करते तो इसमें पिकअप बन जाती है, जैसे आवाज़ करने लगता है। इसमें गाने तो नहीं बजते लेकिन आवाज़ ज़्यादा आने लगता है। ये देखिए वाइब्रेट करने लगता है, तो ये आप आवाज़ सुन पा रहे होंगे। तो चलिए ये आज की वीडियो में हम अब देखने वाले हैं कि इसमें क्या दिक्कत है, तो ये दिक्कत को कैसे दूर किया जाता है। तो वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ इसमें, और जो भी दिक्कत है इसको हम दूर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसका वॉल्यूम को हम चेक करेंगे। तो वीडियो में आप बने रहें, और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, और वीडियो अगर आपको पसंद आती है दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसको मैंने खोल लिया है अच्छी तरीके से। अब इसके नोब वगैरह सब निकाल लेंगे, और इसका जो जिसमें वॉल्यूम फिट किया गया है वो प्लेट को हम निकालेंगे। और जब भी आप खोलें तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि इसको बड़े सावधानी से खोलिए, क्योंकि प्लेट निकालने के टाइम में इसमें पतले पतले वायर लगे होते हैं, तो ये सब अक्सर टूट जाते हैं, तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें और सावधानी से खोलें। चलिए मैं इसको खोल लेता हूँ। खोल करके इसके बाद आज देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है और क्यों नहीं साउंड आ रही है। तो सबसे पहले मैं इसका वॉल्यूम चेंज करने वाला हूँ। तो आप भी इस तरीके से देख करके आप कर सकते हैं, क्योंकि ये ब्रांडेड कंपनी का ओरिजिनल है, ये सोनी का ओरिजिनल है। ये देखिए इसका पीसीबी मैंने खोल दिया है, और इसका सोल्डिंग सबसे पहले इसका सोल्डिंग हम निकाल देंगे, और इसके बाद वॉल्यूम निकालेंगे। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें और सावधानी से निकालें, क्योंकि यहाँ पे प्रिंट उखड़ने का ज़्यादा चांसेस होता है, तो प्रिंट उखड़ जाते हैं। तो आप ध्यानपूर्वक इसको जो है पहले, अगर डिसोल्डर वायर अगर आपके पास हो तो उससे आप पहले सोल्डिंग को हटा दें, इसके बाद इसका वॉल्यूम का निकालेंगे। और इसमें जो वॉल्यूम लगा होता है दोस्तों 6 पिन का वॉल्यूम लगा होता है। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं, इसके बाद आपको दिखाते हैं इसको निकाल के। तो इसका सोल्डिंग मैंने हटा दिया है। अब इसको जो है हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये निकल जाए, क्योंकि हम सारा सोल्डिंग इसका खाली कर चुके हैं। तो ये देखिए ये मैंने वॉल्यूम इसका निकाल दिया, बड़े आसानी से ये निकल गया है। अब देख सकते हैं ये 6 पिन का है। तो मैं इसमें पहले सेम ही इसमें वॉल्यूम डालने वाला हूँ। तो मेरे पास सेम वॉल्यूम मेरे पास पड़े हुए हैं, तो मैं इसको डाल दूँगा। तो आपको सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, और वीडियो को दोस्तों पूरा देखें, तभी आपको समझ में आएगा कि कौन सी कनेक्शन कहाँ पे करना होता है। ये देखिए ये पुरानी वाली है और एक इसमें नई वाली है। तो इसलिए पुरानी वाली को हम साइड रख देते हैं, और इसको पहले आराम से इसको लगा देते हैं प्लेट में। और जब भी आप लगाए तो यहाँ पे प्रिंट को ध्यान रखें कि सोल्डिंग पूरी तरह से हटा दे, ताकि ये लगने में दिक्कत ना हो। कई बार होता है इसमें लगाने के टाइम पे ही प्रिंट हमारी उखड़ जाती है, तो हमें दिक्कत आ जाती है। तो इस तरीके का पूरी ध्यान रखें, आप सावधानी से करें और जल्दबाजी कभी ना करें इस चीज़ को। तो चलिए मैंने इसको फंसा देता हूँ इसको। और दोस्तों 2 दिन वीडियो मेरी थोड़ी लेट आई थी, थोड़ी तबीयत ठीक नहीं थी, इस वजह से वीडियो मैंने डाली नहीं थी। तो इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। आगे से कंटिन्यू वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो अब देखिए मैंने इसको इसमें फंसा दिया है अच्छी तरीके से। अब ये पुराना वाला मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं बाहर रखा हूँ। ये देखिए ये पुराना है, तो ये शायद कि ये ख़राब हो चुका था, तो ये मैंने इसको रिप्लेस किया है। अब इसको जो है सोल्डिंग कर देंगे हम। बस पहले सोल्डिंग इसको कर देता हूँ, इसके बाद फिर आगे की तरफ हम देखते हैं। तो चलिए मैं सोल्डिंग वायर ले लेता हूँ, और इसको ध्यान से, और एक चीज़ सोल्डिंग करते समय एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि सोल्डिंग एक दूसरे में आपस में टच ना हो जाए, इसका पूरा आप ख्याल रखें।
इसको थोड़ा सा पेस्ट लगा देते हैं। पेस्ट लगा करके इसका सोल्डिंग करेंगे तो सफाई दिखने में साफ़ सुथरा लगता है और आपको प्रिंट पता चलेगा। तो यहाँ पे वीडियो थोड़ा सा मैं फास्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जो है आगे की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि इसमें जो है सोल्डिंग करते समय सफाई का ध्यान ज़्यादा रखना होता है, क्योंकि अगर एक दूसरे में शॉर्ट कर जाएगा तो बाकी और कुछ शॉर्ट हो सकता है और सामान में दिक्कत आ सकती है, आपका डेड हो सकता है। क्योंकि यहाँ ब्लूटूथ में अगर यहाँ लगे होते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखें कि वायर यहाँ पे बड़े छोटे छोटे होते हैं तो वायर ना टूट जाए, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ये मैंने सोल्डिंग कर दिया है और एक वायर हमसे भी टूट चुका था इसका। तो चलिए इसको सोल्डिंग हम कर लेते हैं, क्योंकि ये जो मेन 5 वोल्ट जो हमारे आते हैं 5 वोल्ट ये ब्लूटूथ के लिए होता है और इसी से हमारा इंडिकेटर वगैरह काम करता है। तो वो वायर टूट गया था, तो इसको भी चलिए सोल्डिंग कर लेते हैं। तो ऐसा अक्सर होता है क्योंकि यहाँ पे बड़े छोटे छोटे वायर लगाए होते हैं तो खोलने में टूट जाते हैं। तो आप जब भी आप खोलें तो इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर वायर टूट जाए तो किसी जानकार मैकेनिक से आप जा कर के आप इसको जुड़वा लें, क्योंकि खुद से अगर जोड़ेंगे तो उल्टे अगर आपने टच कर दिया तो और सामान इसका ख़राब हो सकता है। तो हमने इसको सोल्डिंग कर दिया है। अब इसको चालू करके अब देखते हैं। ये देखिए साउंड भी आ चुकी है और ये हमारी इंडिकेटर सारा चीज़ जो है जलना शुरू हो चुका है। एक्चुअली इसमें हम कोई गाना प्ले करके आपको दिखाऊंगा। और एक चीज़ का ध्यान रखिए दोस्तों, मैं गाना, क्योंकि मेरे पास नॉन कॉपीराइट मेरे पास गाना नहीं है तो मैं गाना बजा के तो नहीं आपको दिखाऊंगा, सिर्फ एफएम का जो है आपको साउंड सुना पाऊंगा। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान कीजिएगा। इसमें एफएम की हमारी साउंड बिल्कुल आ जाती है। और गाना जो हम जब बजाएंगे तो आपको जो है म्यूट करना पड़ेगा, क्योंकि कॉपीराइट लग जाते हैं। तो इस चीज़ को मैं स्पीकर में आपको दिखा दूंगा। तो पहले मैं इसका मोड चेंज कर लेता हूं। अभी एफएम मोड पे लगा हुआ था, तो ब्लूटूथ मोड पे कर लेता हूं, क्योंकि इसकी बटन एक ख़राब हो चुकी है मोड वाली। तो मैंने ब्लूटूथ पे कर दिया है इसको। अब इसको कनेक्ट करके मैं चालू करके गाना आपको दिखाता हूँ। तो वीडियो में बने रहे। और दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है, कुछ सीखने को मिलता है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके का वीडियो मेरे चैनल पे आते रहते हैं। तो आप ये देखिए इसको चालू कर दिया। अब हमारा वॉल्यूम जो है प्रॉपर ये काम करना शुरू कर दिया है। अब ये देखिए म्यूज़िक के साथ ये काम करना शुरू कर दिया है, क्योंकि वॉल्यूम तो ये लाइट तो इसमें पहले भी आ रही थी लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही थी, ये दिक्कत थी। अब ये हमारा वॉल्यूम भी काम कर रहा है। तब इसको मैंने आगे का कवर वगैरह सब लगा दिया है। देखिए अभी गाने चल रहे हैं। अब इसको जो हम फिर साइड से इसका कवर वगैरह लगा देंगे। तब प्रॉपर्ली अभी यहाँ पे जो है ग्लू स्टिक की इसमें लगा हुआ रहता है, तो थोड़ा मैंने इसको गर्म कर दिया था। इसके बाद चिपका दिया है, क्योंकि इसमें 4 जो लेग बने होते हैं चिपकने के लिए, खांचे बने होते हैं। तो थोड़ा सा गर्म करके इसको पकड़ लेंगे तो ये सेट हो जाता है। तो उसको आयरन से मैंने गर्म कर दिया था, तो ये फंस चुका है। अब इसका साइड वाला जो जाली, स्पीकर का जाली, मैंने जाली इसलिए खोल दिया था ताकि गाना मैं बजा के नहीं दिखा पाऊँगा। तो यहाँ पे जो है पेपर रख के आपको इससे पता लग जाएगा कि हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो वैसे अब ये काम कर रहा है, गाने बज रहे हैं। अब यहाँ थोड़ा सा देखिए आयरन की मदद से इसको भी हम थोड़ा गर्म कर देंगे तो ये हमारा जाली चिपक जाएगा। और इसमें जो ये बूफर जो लगा हुआ है, ये 8 इंची का बूफर लगा हुआ है बेस के लिए। तो इसमें साउंड बहुत ही ज़्यादा बेस इसके अंदर है। तो इसको भी मैं लगा देता हूँ। अब देखिए तो इसी तरीके से आप कर सकते हैं। और बच्चे इन चीज़ों को कॉपी करने की कोशिश ना करें, क्योंकि उनके लिए ख़तरनाक हो सकता है। तब बच्चे इस काम को बिल्कुल ना करें, सिर्फ वीडियो देख के एंजॉय करें, लेकिन ऐसा करने घर पे करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। तो ये हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है। अब ये देखिए मैं छोटा सा ये स्पीकर इसके साथ अटैच कर दिया हूँ, तो गाने हमारे चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों आपको मैं गाना सुना नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि कॉपीराइट का अगर इशू नहीं होता तो मैं सुना देता, और मेरे पास नॉन कॉपीराइट कोई म्यूज़िक थी नहीं। तो आज की इतनी सी वीडियो मैंने आपके लिए लेकर के आया, कोशिश किया है।
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर दीजिएगा। तो फिर किसी और नए वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और बाय बाय दोस्तों।